दोस्तों आज की पहेली में आपको बताना है इन तीनों में से खर्राटे कौन मार रहा है, ए, बी या फिर सी। जरा अच्छे से देखिए और अपना उत्तर हमें कमेंट कीजिए। दोस्तों अगर आपने ध्यान से देखा हो, जो भी लड़का है उसने अपने कानों पर तकिया रखा हुआ है, क्योंकि वो खर्राटों की आवाज से बहुत परेशान हो रहा है, यानी कि वो खर्राटे नहीं ले रहा है। वहीं पर जो सी लड़का है उसने अपने कानों पर हेडफोन लगाया हुआ है, क्योंकि वो भी खर्राटे की आवाज से बहुत परेशान है। तो इसका मतलब यह है जो ए लड़का है वही खर्राटे मार रहा है।